स्वागत है तुहाडा साडे यूट्यूब चैनल भोजन भवन दे विच। अज असीं बनाउण जा रहे हैं गुड़ दे शक्करपारे, जिस दे विच असीं किलो के करीब मैदा लिता है। उस दे विच असीं थोड़ी जी जमैन पा रहे हैं स्वाद दे लई। 200 ग्राम के करीब मोन पावांगे। ये डालडा घ्यो का मोन है। पास्ता बनाने वास्ते इस दे विच असीं थोड़ा जिहा अनमोनीयम पावांगे। अनमोनीयम बिस्कुटां दे विच भी वरतिया जांदा है, बिस्कुटां नूं पोले बनाउण वास्ते। मात्रा नहीं लैनी, एक चमचे तो वध नहीं लेना है। ज़्यादा लवांगे तो ये ज़्यादा पोले हो जाएंगे तो खस्ता हो जाएंगे, विच ही खुरन लग जाएंगे। एंड घ्यो शक्करपारिਆਂ ਦੀ ਚਾਣੀ ਬਣਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਗੁੜ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਬਰੀਕ ਕਰਕੇ ਤਿਆਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਸਾਬਤ ਗੁੜ ਦੀ ਚਾਣੀ ਨਹੀਂ ਬਣ ਸਕਦੀ, ਇਸ ਦੇ ਲਈ ਇਸ ਨੂੰ ਬਰੀਕ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ।
ਅਸੀਂ ਗੁੜ ਦੀ ਚਾਣੀ ਬਣਾਉਣ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਮੇਰੇ ਭੁੱਖ ਦੇ ਤਾਂ ਸੌਂਫ, ਲੈ ਸੌਂਫ,